यस नमस्कार दोस्तों, मैं प्रभात वालिया आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए एक और इंफॉर्मेशन लेकर आया हूं। इंफॉर्मेशन है जो हमारा 18 मार्च को एक बैच स्टार्ट हो रहा है उससे संबंधित। क्या उस बैच में होने वाला है, क्या मैं आपको करवाने वाला हूं, थोड़ी सी झलकियां आज की इस क्लास में बताने वाला हूं। दोस्तों आज जो ये मैं बैच बना रहा हूं ये केवल और केवल सिस्टम असिस्टेंट के स्टूडेंट के लिए है, जिनको उम्मीद है कि वो सिस्टम असिस्टेंट का पेपर क्लियर कर लेंगे और टाइपिंग में उनको टेंशन हो रही है, तो उनके लिए ये बैच मैं लेकर आया हूं। और दोस्तों मैं विश्वास दिलाता हूं आपको कि आप मेरे साथ मिलकर इस बैच को ज्वाइन करेंगे तो निश्चित रूप से जो आपकी इच्छित स्पीड है वो आपको मिल जाएगी। कैसे मिलेगी, एक स्लोगन से आज की क्लास को शुरू करते हैं। आप आगाज तो करें, अंजाम आपकी मेहनत खुद लिखेगी। यानी दोस्तों अगर आप मेहनत करोगे तो वास्तव में आपको सफलता मिलने वाली है। कौन सा बैच स्टार्ट कर रहा हूं? राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर का जो सिस्टम असिस्टेंट का पेपर हुआ है, सिस्टम असिस्टेंट के लिए बूस्टर बैच हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और दोस्तों इस बूस्टर वाले बैच में आपको क्या मिलने वाला है, कैसा इसका सिस्टम रहने वाला है, उसकी जानकारी दूं उससे पहले मैं उन बच्चों के सवाल का जवाब देने की कोशिश करता हूं जो रोजाना मुझे ऐसे कह रहे हैं कि सर मुझे टाइपिंग की स्पीड को कैसे बढ़ाना है। जो ये कहना चाह रहे हैं कि मुझे टाइपिंग में एक्यूरेसी को कैसे बढ़ाना है। स्पीड दो प्रकार की होती है, पहली नेट वाली और दूसरी कौन सी, ग्रोस वाली। तो मेरे दोस्तों आज मैं इन दोनों बातों के बारे में इस सेशन में चर्चा करने की कोशिश कर रहा हूं। दोस्तों आप जब टाइपिंग करते हैं तो टाइपिंग 15 मिनट का टेस्ट लगाते होंगे, 10 मिनट का टेस्ट लगाते होंगे या 5 मिनट का टेस्ट लगाते हैं। आपकी 15, 10, 5 मिनट का टेस्ट खत्म होने के बाद हर बार आपका क्या आता है, रिजल्ट आता है। हर बार टेस्ट खत्म होने के बाद आपका रिजल्ट आता है। और दोस्तों अगर रिजल्ट में पहली बार आपकी स्पीड 25 आई थी या 40 आई थी, आप जैसे जैसे टेस्ट ज्यादा देने लग जाओगे, 10, 15, 20 टेस्ट दे दिया आपने, 3, 4, 5 घंटे टाइपिंग की, तो आपकी स्पीड पहले 25 थी और उसके बाद वो स्पीड घटकर 22 हो जाएगी और ये 40 वाली घटकर आपकी 35 या 38 हो जाएगी। आप लगातार ज्यादा देर तक टाइपिंग करते हो तो ऐसे आपकी स्पीड घट जाती है। लेकिन दोस्तों ये कहानी है सॉफ्टवेयर की। अगर आप ये काम सॉफ्टवेयर में करते हो तो ये होता है, आप अगर रिजल्ट देखते हो तो ये होता है। लेकिन दोस्तों अगर वास्तव में आपको स्पीड बूस्ट करनी है तो आपको बार बार रिजल्ट नहीं देखना है, आपको लगातार कई घंटे तक रेगुलर टाइपिंग करनी है। कई घंटे का मतलब हुआ कि आप अब रिजल्ट का टारगेट मत बनाओ, आप अब किसका टारगेट बनाओ, वर्ड्स का टारगेट बनाओ। किसका टारगेट बनाओ, वर्ड्स का टारगेट बनाओ कि मैं इतनी देर में इतने वर्ड टाइप कर सकता हूं, मैं सुबह से लेकर शाम तक इतने वर्ड टाइप कर सकता हूं या कर सकती हूं। एक छोटी सी बात मुझे बताना, मैं आज आपको एक टास्क दे रहा हूं कि आप सुबह से लेकर शाम तक, कल से लेकर परसों तक टाइपिंग कीजिए और टाइपिंग में आपकी स्पीड 20 से 25 करके दिखाइए। सर ऐसा करना बेहद मुश्किल है। आप 20 से 25 की स्पीड करो, समय ज्यादा देकर नहीं हो सकता है। लेकिन अगर आपको मैं बोलूं कि कल आपने पूरे दिन में कितने शब्द टाइप किए थे, तो आपने कहा सर मैंने 12,000 शब्द पूरे दिन में टाइप कर दिए थे, तो आज आपको 13,000 शब्द टाइप करने हैं। क्या आप ऐसा कर सकते हो क्या? हाँ सर हम ऐसा कर सकते हैं। कब कर पाएंगे ऐसा? जब आप कल मान लो दिन में 5 घंटे टाइपिंग की थी आपने या 7 घंटे टाइपिंग की थी, आज 2 घंटे ज्यादा करके हम इन 13,000 शब्दों को टाइप कर देंगे। तो दोस्तों आपको स्पीड को टारगेट नहीं बनाना है, आपको शब्दों को टारगेट बनाना है। ठीक है मेरी बात? जब प्रैक्टिस करो तो स्पीड के बारे में मत सोचो मैं कितने शब्द लिख रहा हूं पर ओवर पर 10 मिनट, वो आपको सोचना है, वो ऑटोमेटिक आपका काम आसान कर देगा। फिलहाल के लिए आपको ग्रो स्पीड को बढ़ाना है, नेट को एक बार छोड़ दो, बाद में एक्यूरेसी का काम कर लेंगे। अभी फिलहाल हमें एक्यूरेसी का कोई ज्यादा जोर वाला मामला नहीं है। अब आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट कहानी है। दोस्तों आप आईए की टाइपिंग कर रहे होंगे,
आप एलडीसी की टाइपिंग कर रहे होंगे, आप एसएससी की टाइपिंग कर रहे होंगे, कोई भी एग्जाम की आप टाइपिंग पहले कर चुके हैं। आपने पहले महीने 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे का समय टाइपिंग को दिया और आपकी स्पीड 20 से 25 तक पहुंच गई, 15 से 20 तक पहुंच गई। अब आपकी स्पीड उस पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पा रही है, तो अब आप डिमोरलाइज हो गए। आप कोचिंग छोड़कर दूसरी कोचिंग में जाना शुरू कर दिया, अलग अलग जगह पे सर्च करना शुरू कर दिया, मन में चिंता कर ली कि मेरा क्या होगा। तो दोस्तों मैं आप छोटी सी बात बताता हूं, पहले महीने जब आप शुरू करते हैं, दूसरे महीने जब आप लर्निंग में आगे बढ़ते हैं, तब आपको टाइपिंग को ज्यादा समय देना चाहिए। ज्यादा समय भी प्रॉपर गाइडेंस में देना है। बहुत बार हम कई चित्र देखते हैं, कुछ खोद रहा होता है, नीचे जब वो पानी आने ही वाला हो तो खोदना बंद करके दूसरे के पास चला जाता है। तो आपको मैं समझाने और बताने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, जो आप मेहनत कर रहे हो उस मेहनत का फल मिलेगा आपको, लेकिन आपको शुरुआत में आप डिमोरलाइज ना हो, इसलिए आपको ज्यादा समय देकर टाइपिंग करनी है। आपके मन में प्रश्न आए कि सर दिन में कितनी देर टाइपिंग करनी चाहिए, तो इस बात का सीधा सा जवाब है, जितना समय आपको मिल रहा है उतने समय आपको मेहनत करनी चाहिए। सर ये तो टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने का तरीका है। अगर आप टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो एकलव्य आपका हार्दिक स्वागत करता है। अगर आप पुराने स्टूडेंट है तो आ जाइए, आप नए स्टूडेंट है तो आ जाइए, आप कहीं और भी टाइपिंग सीख रहे थे तो एक दिन आप आके देखिए, निश्चित रूप से आपको इतना शानदार माहौल मिलने वाला है, कहीं भी आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। सर आपने एक वर्ड यूज किया है बूस्टर बैच, ये क्या बैच है, इसके बारे में हमें बताइए, इसका क्या सिस्टम रहेगा ये भी हमें समझाइए। दोस्तों ये बूस्टर बैच ऐसा बैच है जो सोमवार 18 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। सोमवार 18 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। टाइमिंग रहेगा इसका शाम को 6 से 10 बजे। 4 घंटे तो आपको आना कंपलसरी है, 4 घंटे आपको आना ही पड़ेगा। ये टाइम मैंने क्यों चूज किया, इसके 2 रीजन है। कुछ स्टूडेंट जॉब वाले हैं जो दिन में नहीं आ सकते, मैं पूरे दिन दूसरे कामों में, दूसरे सिंपल बच्चों में व्यस्त रहता हूं। प्रॉपर 4 घंटे एक बच्चे पर, एक बैच पर ध्यान देना मुश्किल हो जाता है। रीजन ये रहता है कि बच्चा जो होता है वो 2 घंटे के लिए भी आता है, किसी का टाइम 9 से 11 होता है, किसी का 10 से 12 होता है, किसी का 11 से 1 होता है, किसी का 12 से 2 होता है। तो फिर वो सब बच्चे कंबाइन नहीं हो पाते हैं, वो बीच बीच में उठकर जाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों मैंने 24 सीट का बैच बनाया है। कितनी सीट का बनाया है? 24 सीट का मेरा ये बैच है। इस 24 में से मेरे पास 17 एडमिशन अभी तक हो चुके हैं। आज मैं जो वीडियो बना रहा हूं इसका डेट है मेरे पास 15 मार्च। 15 मार्च तक मैं 17 एडमिशन कर चुका हूं। मेरे पास अभी 7 एक सीटें और बाकी पड़ी है। मैं 7 और लोगों को आमंत्रित कर रहा हूं कि आप आकर ये बैच ज्वाइन कीजिए। इस बैच में आपकी स्पीड से लेकर एक्यूरेसी तक का पूरा काम करवाया जाएगा। लगभग मैं 1.5 महीने का समय आपसे मांग रहा हूं, 2 महीने का समय आपसे मांग रहा हूं, सिस्टम असिस्टेंट की टाइपिंग से पहले का समय मांग रहा हूं। रिजल्ट आने के बाद हाईकोर्ट 24 से ज्यादा दिन नहीं देता है, रिजल्ट कभी भी आ सकता है। तो जो आशान्वित है कि मेरा हो जाएगा, मेरा रिजल्ट बेटर आ जाएगा, वो इस बैच को ज्वाइन कर सकता है। बैच की फीस कितनी है ये मैं इस सेशन में बता रहा हूं। बैच की फीस है 15,000 रुपए। 4 घंटे का जो मैराथन बैच है जिसके लिए आपको 15,000 का भुगतान करना पड़ेगा। 2 महीने का ये बैच है। प्लस साथ में बता रहा हूं इसमें 4 घंटे तो आप आ ही सकते हैं, उसके अलावा हमारा कोचिंग सुबह 8 बजे से लेकर 8 बजे तक खुलता है। आप इस टाइम पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आपको कोई मना नहीं करेगा। यानी आप जयपुर के बाहर के हैं, 1 महीने 2 महीने में तैयार होकर टाइपिंग में जाना चाहते हैं, 50 की स्पीड बना के जाना चाहते हैं, तो आप ये वाला बैच ज्वाइन कर लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं प्रॉपर खुद आपके साथ व्यक्तिगत रूप से जुड़ा रहूंगा और आपको क्वालिफाई कराने में आपकी मदद करूंगा। तो दोस्तों ये हमारा सिस्टम असिस्टेंट का रात्रिकालीन बूस्टर बैच है जो 18 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। मेरे पास अभी लगभग 7 सीटें और है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए जो हमारे नंबर दिए गए हैं इन नंबर पे आप कॉल करके भी बात कर सकते हैं। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो यहां पर नहीं आ सकते, वो कह रहे हैं सर फीस ज्यादा है। अभी मुझे कोई कमेंट करके बोलेगा कि फीस ज्यादा है तो भाई घर बैठ के सीख ले, मैं फीस नहीं लूंगा। फीस नहीं लूंगा मतलब
अगर कोई पेपर लोगे, डायरी लोगे, गाइडेंस लोगे, उसका नाम मात्र शुल्क में आपको मैं काम करवा के दे दूंगा। तो जिनको भी ये फीस ज्यादा लगे, जो भी जयपुर आके नहीं रह सकता या जो घर बैठ के तैयारी करना चाहता है, रिजल्ट के बाद यहां पर आना चाहते हैं, उन सभी लोगों के लिए हमारी एफिशिएंसी और टाइपिंग की बुकलेट आ गई है। किसकी बात कर रहा हूं मैं? हमारी एफिशिएंसी और टाइपिंग की बुकलेट आ गई है। टाइपिंग व दस्ता की पुस्तक मंगवाने हेतु नंबर दिए हैं 8955 89552 पर आप व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा। 220 रुपए में ये 2 किताबें हैं, एक पूरा टाइपिंग का सेट है और एक आपका एक्सेल का असेसमेंट है, क्योंकि आपकी सिस्टम असिस्टेंट में वर्ड भी आएगा और साथ ही साथ आपके सिस्टम असिस्टेंट में क्या आएगा? एक्सेल। वर्ड एक्सेल दोनों इनमें कंप्लीट दिए गए हैं, जिन्हें आप घर बैठकर तैयारी कर सकते हैं। केवल इन किताबों का पैसा आपको लगने वाला है। अगर आप ये चाहते हैं कि सर हम बुक को यहां आपके पास से लें, तो आपको 150 रुपए में दोनों किताबें मिल जाएगी। ये जो 70 रुपए चार्ज लग रहा है, ये पैकिंग और स्पीड पोस्ट का चार्ज है। डिलीवरी के साथ आप इसे परचेज कर सकते हैं और चाहे तो आप यहां कोचिंग आकर भी इसे ले सकते हैं। कोचिंग से लेंगे तो 150 रुपए लगेंगे। आप अगर हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हैं तो आपको ये दोनों किताबें क्या दी जाएगी? फ्री दी जाएगी। इनका कोई भी भुगतान आपसे नहीं लिया जाएगा। एक और छोटी सी बात मैं आपको बता दूं, फिर हम थोड़ा और आगे बढ़कर बातचीत करने की कोशिश करेंगे। मैंने आपको एक बात कही थी कि जो हमारा सिस्टम असिस्टेंट है, उसका हमारा टाइपिंग और एफिशिएंसी का ऑनलाइन बैच भी चल रहा है। अगर आप जयपुर नहीं आ सकते तो आप हमारे इस ऑनलाइन बैच को भी ज्वाइन कर सकते हो। 6 तारीख को ये स्टार्ट हुआ था, लगभग 8-9 असाइनमेंट इसमें हो गए हैं। आप लाइव क्लास से देख सकते हैं, इसमें आपको रिकॉर्डेड में मिल जाएगा, प्लस टाइपिंग की प्रॉपर गाइडेंस करवाई गई है, आप डेमो देख सकते हैं। लगभग इस बैच में 15 तारीख तक 140 स्टूडेंट एनरोल हुए हैं। आप उनसे भी बातचीत कर सकते हैं कि किस प्रकार का हमारा सेशन चल रहा है। दोस्तों, मैं एकलव्य में बच्चों के साथ जुड़कर मेहनत करता हूं। जो स्टूडेंट हमारे पास आए हैं, सीख कर गए हैं, आप एक बार उनसे रिव्यू जरूर लें। और जिस भी कोर्ट में, जिस भी आप मैं कहूं सचिवालय के ऑफिस में, जिस भी आप अपने तहसील सर के ऑफिस में जाएंगे, एलडीसी 2018 में, उससे पहले 13 वाले एलडीसी में, 18 वाले आईए में बहुत सारे स्टूडेंट टाइपिंग सीखकर हमसे नौकरी लगे हुए हैं। आप रेफरेंस से आते हैं, आप जानकारी से आते हैं, तो दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है। हम इस बैच में आप लोगों को पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे। ऑफलाइन बैच की फीस 15,000 रुपए टाइपिंग वाले बूस्टर बैच की फीस है। अगर आप नहीं आ सकते तो 500 रुपए में भी आपका काम चल जाएगा। 500 रुपए इसलिए लेने पड़ रहे हैं कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, कोर्स है, उसे मेंटेन करने का खर्चा लगता है। आप घर बैठकर भी टाइपिंग सीख सकते हैं, कोई समस्या, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरे पास आकर मेरे गाइडेंस में, मेरी आंखों के सामने आप काम करना चाहते हैं तो आप सभी लोग सादर आमंत्रित है। दोस्तों, एक बार फिर से जो सूचना मैं आपको बता रहा था उसे देख लीजिए। आज के सेशन को यहीं पे रोकूंगा। क्या बात करें, सिस्टम असिस्टेंट का बूस्टर बैच हम लोग 18 मार्च से स्टार्ट कर रहे हैं, सोमवार को शाम 6 से 10 बजे। ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे नंबर पे बात कर सकते हैं। सर, कट ऑफ क्या रहेगी? मैं ये मान के चलता हूं कि आप कोई भी कैटेगरी में है तो आप 70 नंबर तक, 70 प्रश्न तक लेकर आ रहे हैं, तो आपको ये बैच ज्वाइन करना चाहिए। अगर आप SC ST कैटेगरी में हैं तो आप इससे 10-5 नंबर कम ज्यादा पर ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं 65-70 के बीच वाले बच्चों को इनवाइट कर रहा हूं ताकि वो मेहनत करे, उसका प्रॉपर रिजल्ट आए। देखो, आईए में अगर आपकी 92 मेरिट रहती है, मान के चलता हूं जनरल की, अगर आईए में आपकी 92 मेरिट रहती है तो उसी का सिलेक्शन होगा जिसके 95 नंबर है, क्योंकि इसके नंबर ऐड नहीं होंगे, क्वालिफाई नेचर का होगा। लेकिन अगर सिस्टम असिस्टेंट में मान लो 65 मेरिट रहती है और आपके 66 नंबर है, तब भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि इसमें आगे जो अपन पढ़ रहे हैं एफिशिएंसी और टाइपिंग, उसके 100 नंबर जुड़ेंगे। मैंने किसी किताब में पढ़ा है, मैंने सुना है दोस्तों, घर बैठे रहने वालों को, कोशिश नहीं करने वालों को उतना ही मिल पाता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। दोस्तों, किसी ने सच कहा है कि अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको परिणाम अवश्य मिलेंगे। जब मेहनत नहीं करेंगे तो आपको उतना सा ही मिलेगा
जो मेहनत करने वालों ने छोड़ा है। और दोस्तों अभी जिस तरह से एसओजी काम कर रही है ना, मुझे लगता नहीं है कि मेहनत बिना करे अब आपको कुछ मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर आप सीरियस है, अगर आप वास्तव में असिस्टेंट बनना चाहते हैं, वास्तव में आप हाई कोर्ट में जॉब चाहते हैं, टाइपिंग अगर आपकी कमजोरी है, एक्यूरेसी अगर आपकी कमजोरी है, एफिशिएंसी अगर आपकी कमजोरी है, तो एकलव्य में मैं प्रभात वालिया आप सभी को एक बार फिर से आमंत्रित करता हूं। 18 मार्च को शाम 6 बजे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।